हेलो एवरीवन। सो टुडे इज़ नो चैलेंज डे क्योंकि आज है संडे और मैं सोचती हूँ कि अगर एक इंसान हर हफ्ते हेल्दी खाना खाए और पोर्शन कंट्रोल करके खाए तो एक दिन तो ज़रूर बनता है जो आप अपने मनपसंद का खाना खा सके या चीट मील ले सकें। और आज घर पर भैया भी थे तो उन्होंने कहा ब्रेकफास्ट में थोड़ा सा कुछ टेस्टी और डिफरेंट बना दो, और ये सब आइटम्स भी अवेलेबल था घर पे। तो मैंने सोचा क्यों ना न्यू रेसिपी ट्राई कर लिया जाए। और मैंने ये रेसिपी यूट्यूब में बहुत बार देखा है लेकिन मुझे इसका नाम नहीं पता। अगर आप सभी को पता है तो मुझे ज़रूर कमेंट में बताना। एंड इट वाज़ वेरी टेस्टी। और कल मम्मी ने पास्ता बनाया था, वो भी बचा हुआ के रखा था। एंड दिस रेसिपी वॉज अ बॉम्ब। जब भी मैं ये वीडियो देखती हूँ मुझे मुंह पे पानी आ जाता है। देन आई मेड चिकन पुलाव फॉर लंच, क्योंकि संडे ही ऐसा दिन होता है जो हम फैमिली इकट्ठा बैठ के खा सकते हैं, बातें कर सकते हैं। सो व्हाई नॉट टू मेक अ टेस्टी लंच फॉर टुडे। सो या दैट्स इट फॉर टुडे। बाय बाय, एन्जॉय योर संडे।